कचरावाटी बिना वोट की सरकार अपने भाषण देते तगड़ा साथ में समुद्र में हमेशा रहते मौत और पीढ़ी पे गरहांडे अपने साथ में हमेशा खजरी पापा के मिलकर अपना करता धरता ऊपर वाला मम्मी की मेहनत और पापा की रहमत से संभाला आंखों में सपने लेकर जीता था मैं हर दिन मेरे सपनों की हकीकत को तो पूरा करके ही मैं माना मम्मी जब बाबा की फुल बोलियो जब बाबा की